खाली तवा गर्म करें और उसके ऊपर आप चने जो है वो भुने हुए डाल दें, उसको थोड़ा सा गर्म कर लें। उसके बाद आपने उस पर बादाम की गिरियाँ डालें, उनको थोड़ा सा गर्म कर लें। उसके बाद जो सौंफ है, एंड पे सौंफ डालें और उसको थोड़ा सा हिलाएं। आप उसको हल्का सा ब्राउन करें। अब तीनों चीज़ों को दड़ा सा कर लें या इसका पाउडर बना लें, तीनों चीज़ों को मिक्स कर लें। आप रोज़ाना रात को बच्चों को सोते वक्त, बड़ों को, अगर हम इसके 1-2 चम्मच खा के पानी ना पिए, और अगर कोई पानी किसी ने पीना हो तो पानी गर्म करके, नीम गर्म थोड़ा बहुत, तो अगर हम ये डेली करते रहेंगे तो ये जो नज़ला, ज़ुकाम, फ्लू और इस तरह के मसले होते हैं ये वैसे ही नहीं होंगे।